ଖାଦ୍ୟର ଶ୍ରେଣୀ ବିଭାଗ आम विभिन्न प्रकार खाद्य व्यवहार करू पिला माने जमी चाउल डाली विभिन्न प्रकार परिवा सिंबो बंधाकोबी टमाटो गाजर बैगन चीनी पाउरुटी मुढ़ी लेंबू कमला कंचा लंका सुखिला लंका चूड़ा लहुणी या लहुणी पिले लेंबू पिला जत्ते प्रकार खाद्य खाऊचे आम शरीर सब आवश्यकता का मैंने पूरण करती कि पिला माने हाँ पिला माने सब प्रकार खाद्य न खाई आम जब भात रुटी खाली खाली खाइबा ताले कौन आम कि असुविधा हम टे चिंता कल पिला आम जहाँ सब खाऊचे से सबुर आवश्यकता आम शरीर पर रही देख अटा अटारु कौन हुए पिला माने रुटी हुए ना तुम गाँव रे विद्यालय रे सहर रे तुम देखि थियो पिला माने किछि पिला सुस्थ सबल हेथिबे आ किछि पिला बहुत दुर्बल देखा जाउथिबे पूरा हाड़ कंकाल पाली दिसथिबे ना बहुत मांदा हेकर बसथिबे बहुत दुर्बल दिसथिबे श्रेणी रे बहुत पिला को बारंबार झाड़ा होउथिबो ज्वर होउथिबो ठंडा होउथिबो बहुत दिन विद्यालय को आसती एमती हबार कारण कौन जान पिले हाँ पिले सुस्थ शरीर पर आवश्यक खाद्य न मिलले यही प्रकार खाद्य अभाव जनित विभिन्न रोग आम को आक्रमण करथाय शरीर रोग प्रतिरोधक शक्ति जदि ना माने आम नाना प्रकार रोगर शिकार हवा निश्चय खाद्य पदार्थ रे विभिन्न प्रकार रासायनिक पदार्थ थाए पिले ताको कौन कह जाए जान पोषक किंतु पिला माने भिन्न भिन्न खाद्य पदार्थ रे भिन्न भिन्न पोषक भिन्नता थाए खाद्यर मुख्य पोषक को खाद्य को मुख्यतः चारि भाग रे विभक्त करा जाए किछि खाद्य श्वेतसार जातीय खाद्य किछि पुष्टिसार जातीय खाद्य किछि स्नेहसार आ किसी भिटामिन जीवसार जातीय खाद्य आ कि हूँ खनिज लवण जातीय खाद्य शरीर आवश्यकता पूरण पर जल और तंतु जातीय खाद्य मध्य निहाती दरकार पिला माने एटा देख पिला माने खाद्य पिरामिड पूर्व श्रेणी एटा पढ़ीचो ना चल एक परीक्षा करवा पिले श्वेत सार जातीय खाद्य को आम केमती चिन्हवा गोटे चामच नि काच ग्लास रे एक चामच अटा निन चार चामच पा मिसेवा एक चामच अटा पा पकेबा किछि तीन चार चामच पा किसी आयोडीन द्रवण एथेरे मिसेदे पिला माने अल्प किसी आयोडीन द्रवण दुई तीन बुंदा पकईदे भल कर गोलैवा पिले रंगरे की परिवर्तन आसे टिके लक्ष्य कर एटा को तुम घरे भी परीक्षा करि परिबा पिला माने देखियो पिला माने अट्टा गोलैथिबा द्रवणटी नील रंग हो जाए नील रंग कहीं जान पिले श्वेत सार जातीय खाद्य नील रंग होगा सब चूड़ा आलु सोरस तेल क्षीर अलग अलग ग्लास रे
ସେମିତି ନେଇକିରି ଆୟୋଡ଼ିନ୍ ମିଶେଇକିରି ଗୋଳେଇଲ, କେଉଁ କେଉଁ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଗାଢ ନୀଳ ରଙ୍ଗ ହେଲା ତାକୁ ଦେଖ ତ ପିଲେ। ଦେଖ ନୀଳ ରଙ୍ଗ ହେଇଗଲା ନା, ଯେଉଁଟା ଆମକୁ ଚୋବେଇଲେ ମିଠା ଲାଗେ, ଚୁଡ଼ା ଚୋବେଇଲେ ମିଠା ଲାଗୁଛି ନା, ତା ସତ ସାର ଜାତୀୟ ଖାଦ୍ୟ। ଦେଖ ନୀଳ ରଙ୍ଗ ହେଇଯାଇଛି, ସ୍ୱତସାର ଜାତୀୟ ଖାଦ୍ୟ ସଂସ୍ପର୍ଶରେ ଆସି ଗାଢ ନୀଳ ରଙ୍ଗ ହେଲା। ଆଉ କେଉଁ ଗୁଡ଼ିକ ଗାଢ ନୀଳ ରଙ୍ଗ ହେଲା ନାହିଁ ତାର ଏକ ତାଲିକା ଦେଖ ପିଲାମାନେ। ସିଝା ଆଳୁ, ଚୁଡ଼ା ଗୁଣ୍ଡ, ଚୁଡ଼ା ଗୁଣ୍ଡ, ଏଇଟା ଗାଢ ନୀଳ ରଙ୍ଗ ହେଇଗଲା ନା। ଗାଢ ନୀଳ ରଙ୍ଗ କିଏ ହେଲା ନାହିଁ, ସୋରିଷ ତେଲ, ଡାଲି ଗୁଣ୍ଡ ଆଉ କ୍ଷୀର, ସେଠି ଶ୍ୱେତସାର ଜାତୀୟ ନଥାଏ। ଶ୍ୱେତସାର ଜାତୀୟ ଖାଦ୍ୟକୁ ଆମେ କେମିତି ଚିହ୍ନିବା, ପୂର୍ବ କାଳାଂଶରେ ତ ଦେଖିଲେ ପିଲାମାନେ, ଆଜି ପୁଷ୍ଟିସାର ଜାତୀୟ ଖାଦ୍ୟକୁ ଆମେ କେମିତି ଚିହ୍ନିବା। ଅଣ୍ଡା, କ୍ଷୀର, ମାଂସ, ପରିବା, ଜୀବସାର, ଏହା ପୁଷ୍ଟିସାର ଜାତୀୟ ଖାଦ୍ୟ ନା। ମାଂସ, ଚିକେନ, ଏସବୁ ମଧ୍ୟ ପୁଷ୍ଟିସାର ଜାତୀୟ ଖାଦ୍ୟ। ହଁ ପିଲାମାନେ, ଆମେ ବଞ୍ଚିବା ପାଇଁ ଶ୍ୱେତସାର, ସ୍ନେହସାର, ପୁଷ୍ଟିସାର, ଜୀବସାର ଓ ଖଣିଜ ଲବଣ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଜିନିଷ ଆମେ ଆବଶ୍ୟକ କରୁ, ସେମିତି ତନ୍ତୁ ଜାତୀୟ ଖାଦ୍ୟ ମଧ୍ୟ ଆବଶ୍ୟକ କରୁ ପିଲାମାନେ। ଏସବୁ ଯଦି ଆମେ ସନ୍ତୁଳିତ ଭାବରେ ଖାଇବା ତାହେଲେ ଆମ ଶରୀର ସୁସ୍ଥ ରହିପାରିବ। ପୁଷ୍ଟିସାର ଜାତୀୟ ଖାଦ୍ୟକୁ ଆମେ କେମିତି ପରୀକ୍ଷା କରିବା ଚାଲ ଦେଖିବା। ଗୋଟେ ସ୍ୱଚ୍ଛ ପ୍ଲାଷ୍ଟିକ ନଳୀ ଗୋଟିଏ ନିଅ ପିଲାମାନେ, ଡାଲି ଗୁଣ୍ଡ ସେଥିରେ ଅଳ୍ପ ପକେଇ ଦିଅ, ପାଣି ଟିକେ ପକେଇଦେବା 8-10 ବୁନ୍ଦ, ଖାର ସୋଡ଼ା, କ୍ଷାର ସୋଡ଼ା ଦ୍ରବଣ ମଧ୍ୟ ସେଠି 8-10 ବୁନ୍ଦ ମିଶେଇଦେବା ପିଲାମାନେ। ଆଉ 2 ବୁନ୍ଦା କପର ସଲଫେଟ୍ ବା ତୃତୀୟା ତାକୁ ମିଶାଇ ଭଲ କରି ଗୋଳେଇଦେବା, ଗୋଳେଇଦେବା। ଦେଖ ଭଲ କରି ମିଶିଗଲା ପରେ ଦେଖ ସ୍ଥିର କରି ରଖ ପିଲେ। ବାଇଗଣୀ ରଙ୍ଗ ଦେଖ ହେଇଯାଇଛି ପିଲାମାନେ। ଏଭଳି ଭାବରେ ପୁଷ୍ଟିସାର ଜାତୀୟ ଖାଦ୍ୟକୁ ଆମେ ପରୀକ୍ଷା କରି ଦେଖିପାରିବା ପିଲାମାନେ। ତୃତୀୟା, ଜଳ, କ୍ଷାରସୋଡ଼ା, ଡାଲି ଗୁଣ୍ଡକୁ ନେଇ ଆମେ ଏହି ପରୀକ୍ଷାକୁ ଘରେ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବା। କ୍ଷୀର, ବାଇଗଣ ଚକଟା, ଅଣ୍ଡାର ଲାଳ, ଭାତ, ଏସବୁକୁ ନେଇ ପରୀକ୍ଷା କର ତ କି ପ୍ରକାର ପରିବର୍ତ୍ତନ ଦେଖୁଛ, ତାକୁ ଏକ ସାରଣୀରେ ଲେଖ ତ। ଏବେ ସ୍ନେହସାର ଜାତୀୟ ଖାଦ୍ୟକୁ ଚାଲ ପରୀକ୍ଷା କରିବା ପିଲାମାନେ। କିଛି ଧଳା କାଗଜ ନିଅ, ଅଟା, ସୋରିଷ ସିଝା ଆଳୁ ନେଲେ ବି ଭଲ, ଚିନାବାଦାମ ଗୁଣ୍ଡ, ଚିନାବାଦାମର ଗୁଣ୍ଡ ପିଲେ, କୋରା ହେଇଥିବା ନଡ଼ିଆ ବି ନେବ, ସୋରିଷ ଗୁଣ୍ଡ ବି ନେବ, ନଡ଼ିଆ କୋରାକୁ ମଧ୍ୟ ନେଇକିରି ସେମିତି ଘସ ପିଲାମାନେ କାଗଜରେ। ଅଟା, ସିଝା ଆଳୁ, ଚିନାବାଦାମର ଗୁଣ୍ଡ, କୋରା ହେଇଥିବା ନଡ଼ିଆ, ସୋରିଷ ଗୁଣ୍ଡକୁ ଅଲଗା ଅଲଗା ଜାଗାରେ ଆମେ ଭଲ କରି ଘଷିଦେବା ପିଲାମାନେ, ଖରାରେ କିଛି ସମୟ ରଖିଦେବା।
किसी समय खरारे सुखला पर से कागज को आनी देखा पिला माने जो जगार जोटा घसीच से तार ना लिखिदि तापर देख तो पे मैंने जो गुड़िक तेलिया हो जा भल कर लक्ष्य कर पाने चिन्नाबादाम सोरस नड़िया सड़िया स्नेह सार जातीय खाद्य पाने सूर्यमुखी मंजी राशि कुसुम अतासी माछ मांसर चर्बी अंडार केशर गाई मईसी घी लहुणी एम सब स्नेह सार जातीय खाद्य पाने एमतीका स्नेह सार उद्भिदर मिले ताको उद्भिदज स्नेह सार कहा जाए पाने जो स्नेह सार प्राणी टू पाऊ ताको प्राणीज स्नेह सार कहा जाए श्वेत सार स्नेह सार पुष्टि सार विटामिन खनिज लवण धातु सार खाद्य श्रेणी विभाग बहुत खाद्य तो आम उद्भिद टू पाऊ आ कि खाद्य आम प्राणी मान पाऊ आ कि खाद्य खाद्य के व्यक्त करे श्वेत सार स्नेह सार पुष्टि सार जीव सार खनिज लवण चाउल चीनी गुड़ लुण सरु बाजरा अटा कंदमूल गुड़ा श्वेत सार एर थाए मैंने कार्य करने शक्ति जगाए बड़का श्वेत सार चर्बी आकार जमा हो रही जोटा कि आवश्यकता समय आमको शक्ति जगे थाए पुष्टि सार डाली सोयाबीन छतु माछ मांस अंडा इत्यादि थाए पिला शरीर वृद्धि साहय करे नष्ट होइतिबा कोष को बदल नूतन कोष सृष्टि करिथाय पिलामने स्नेह सार तेल घी लहुणी माछ मांस अंडा थाए कार्य करने शक्ति जगाए और चर्म को यहाँ आम चिकण रखे पिलामने जीव सार क पाचिला अमृतभंडा पाचिला आंब क्षीर माछ तेल एथर थाए अभाव अंधार कणा रोग हुए और बेले बेले दृष्टि सखी शक्ति संपूर्ण लोप पाए सुखिला चर्म मध्ये रहे विटामिन बी अभाव आमको बेरी बेरी रोग हुए आउ पाटी रे कल घा हुए तुंड घा गोड़ हाथ फुली जीवा झिमझिम करवा तली पादरे छुंची फोड़ा पर लगवा सेमती विटामिन सी कमला लेंबु पिजुली टमाटो अंला कंचा लंका तटका पनीपरिया थाए अभाव आमको स्कर्बी रोग हुए दात माड़ी रक्त पड़े और घा शीघ्र सुखे नहीं विटामिन डी छोट माछ कड़ माछर तेल सूर्य किरण आम पाई पाने यार अभाव रिकेट्स अस्टिओ मलेशिया और हाथ गोड़ सरु हो जाए अस्थि आमर टाण हुए नहीं पिलामाने यार अभाव विटामिन ई गजा मुग गजा बुट अराशी तेल सूर्यमुखी तेल और फल थाए यार अभाव चर्म चिकण रहे नहीं कारण स्नेह सार शोषण से बाधा प्राप्त हुए स्त्री लोक बंध्या दोष एथिपाई सृष्टि होता है विटामिन के विभिन्न प्रकार साग माछ खीर मांस फल बंदा कोबी थाए शरीर कौन सी स्थान कटिगले रक्तस्राव बंद हुए नहीं पिला माने कैल्शियम चूना माछ माछ कंटा खीर मांस सागरु मिली थाए दांत अस्थि गठन रे साहाज्य करिथाए अभाव रे अस्थि बंका हो जाए पिला माने लौहयुक्त लवण सजना साग पोई भेंडी कदली मांडिया पालंगर इत्यादि थाए रक्त तैयार एटा आमर साहाज्य करे आ अभाव होता है आमको रक्तहीनता रोग आयोडीन युक्त लवण सजना छुई समुद्र माछ समुद्र कूलवर्ती अंचल रे हेउथिबा परिबा फल आयोडीन लुण थायराइड ग्रंथि रो कार्यक्षम करे पिला माने
यार अभाव गलगंड रोग हुए और पिलामानकर मानसिक विकास रे मध्ये एटा बाधा बाधा प्राप्त होइथाय। अच्छा पिलामान कहिलो एते प्रकार जदि खाद्य सरकार दरकार सब जदि मिसेगिरी खाइबा तेबे सिना आमे सुस्थ रहिबा। आमे जेऊ खाद्य जेतिकी परिमाण रे खाइले आम शरीर सुस्थ सबल रहिबा संगे संगे आमर वृद्धि और गठन ठीक भावरे हेई पारिबो ताकु सुषम खाद्य कहा जाय। पिला माने एंति 10 ओ 12 वर्षर पिला माने कोन कोन खाइबा दरकार आमिष खाइबा लोक माने कोन खाइबे आ निरामिष खाइबा लोक माने कोन कोन खाइबे तार एक तालिका दिया जाय छे। पिला माने देख तो चाउल मका मांडिया अटा केउं के जिनस केते परिमाण रे खाइबा दरकार से लेखा जाय छे। पिला माने शस्य डाली साग परिवा फल आमे सब खाद्य को संतुलित भाव रे खाइबा दरकार। पिला माने सब खाद्य ठीक भावे खाइले आमे बहुत दिन पर्यंत कर्मक्षम रहिबा संगे संगे सुस्थ मध्य रही पारिबा। तबे आज पई एतिकी पिला माने नमस्कार।